वेंटिलेटर सिस्टम बनाया है। कोविड-19 क्राइसिस के अंदर बहुत से लोगों ने ट्राई किया था कि हम वेंटिलेटर सिस्टम को मिनिमम प्राइसेस में बनाएं। एडवांस ये कर रहे हैं कि हम इससे वेंटिलेटर सिस्टम को इंटरनेट के साथ कनेक्ट कर रहे हैं। उसका सबसे बड़ा फ़ायदा हमें ये है कि जो रूरल एरियाज़ हैं हमारे, जहाँ पर एक्सपेंसिव वेंटिलेटर्स अवेलेबल नहीं है या डॉक्टर्स की कमी है, अगर ये वहाँ पर मौजूद होगा तो डॉक्टर्स जो हैं वो अपने हॉस्पिटल्स में, सिटी एरियाज़ में बैठ के भी इसको मोनीटर कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हमरा डिजिटल के साथ मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल रहमान। आपको एक ऐसी इन्वेंशन दिखाएंगे, वेंटिलेटर जो अल्लाह ना करे जब इंसान शदीद बीमार हो जाता है या आईसीयू में शिफ्ट कर दिया जाता है तब उसको वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन हमारे मुल्क में वेंटिलेटर्स एक तो वैसे ही बड़े हॉस्पिटल में मौजूद हैं। गाँव देहात में अगर कोई ऐसा मसला हो जाता है तो वेंटिलेटर्स नहीं मिलते। तो आपकी मुलाकात करवाते हैं मोहम्मद मुबीन से, जो यूनिवर्सिटी ख्वाजा फरीद से ताल्लुक़ रखते हैं, रहीम यार ख़ान से आए हैं। मुबीन, ये जो वेंटिलेटर आपने बनाया है ये क्या कॉन्सेप्ट है और इसके बारे में थोड़ा गाइड करें। अस्सलाम वालेकुम सर, ये जो हमने वेंटिलेटर सिस्टम बनाया है, कोविड-19 क्राइसिस के अंदर बहुत से लोगों ने ट्राई किया था कि हम वेंटिलेटर सिस्टम को मिनिमम प्राइसेस में बनाएं। अब लेकिन हम फर्दर अब इसमें एडवांस ये कर रहे हैं कि हम इससे वेंटिलेटर सिस्टम को इंटरनेट के साथ कनेक्ट कर रहे हैं। उसका सबसे बड़ा फ़ायदा हमें ये है कि जो रूरल एरियाज़ हैं हमारे, जहाँ पर एक्सपेंसिव वेंटिलेटर्स अवेलेबल नहीं है या डॉक्टर्स की कमी है, अगर ये वहाँ पर मौजूद होगा तो डॉक्टर्स जो हैं वो अपने हॉस्पिटल्स में, सिटी एरियाज़ में बैठ के भी इसको मोनीटर कर सकते हैं। मतलब कि अगर डॉक्टर अवेलेबल नहीं है लेकिन उसकी गैर मौजूदगी में भी वो सारा काम हम परफॉर्म कर सकते हैं। इसको हम अपनी ऐप के थ्रू कनेक्ट करेंगे। अब फॉर एग्जांपल अब हम देख सकते हैं कि ये हमारे पास एक ऐप है। अब यहाँ पर ये हमारे पास इसके अंदर और भी फीचर्स हैं। हमारे पास यहाँ पे थर्मोमीटर लगा हुआ है। यहाँ पर हमारे पास थर्मोमीटर है इसका? जी, ये हमारे पास थर्मोमीटर है जिसके थ्रू डॉक्टर टेम्परेचर ऑनलाइन बैठ के देख सकते हैं और इसको मॉनिटर कर सकते हैं। इसको लाइव देखेगा, लाइव प्रेडिक्ट कर सकता है कि कितनी देर के लिए उसको वेंटिलेशन देनी चाहिए। इसके अंदर ऑक्सीजन चैम्बर लगा हुआ है, वो भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर ऑक्सीमीटर लगा हुआ है, इसके थ्रू आप ब्लड को जो है वो उसको भी साथ साथ एनालाइज कर रहे होते हैं। तो इस तरह से जो हमारे पास एक्सपेंसिव वेंटिलेटर्स हैं, हम चाहते हैं कि जो क्राइसिस आ रहे हैं, फॉर एग्जांपल हम दुनिया को भी देखें तो यूक्रेन रशिया क्राइसिस है, वहाँ पर भी हॉस्पिटल्स में जब हमें कमी नज़र आती है तो वेंटिलेटर्स की कमी होती है, तो हम उन चीज़ से बचना चाहते हैं कि अगर पाकिस्तान के ऊपर अल्लाह न करे वही चीज़ आ जाती है तो हम उसके लिए तैयार हों। जिस तरह कोविड-19 आया, अनप्रेडिक्टेबल था कि इस तरह का कोई क्राइसिस आ सकता है, और अगर अल्लाह ना करे कोई फ्यूचर में इस तरह का कोई क्राइसिस आता है तो अगर हमने अपनी इस तरह की प्रोजेक्ट्स को कमर्शलाइज़ किया होगा, लोगों तक इसकी अवेयरनेस दी होगी, डॉक्टर्स को हमने कायल किया होगा अपनी बात के ऊपर, तो ये हमें फ्यूचर में बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। और मुबीन, ये जब आप वेंटिलेटर बना रहे हो इसकी कॉस्ट कितनी आएगी? सर, इसकी कॉस्ट ज़्यादा से ज़्यादा 5000 है। 5000? जी सर, बस? जी सर, इसके अंदर हमने नोड MCU यूज़ किया हुआ है। हमने आर्डिनो के थ्रू C++ की प्रोग्रामिंग की हुई है, उसको अपनी ऐप के साथ लिंक किया हुआ है। हमने यहाँ पर एक मोटर लगाई। तमाम जो वेंटिलेटर है ये आपके स्मार्टफोन से चलेगा? जी सर, बिल्कुल। इसकी एप्लीकेशन बनाई है आपने? सर, फ्री एप्लीकेशंस भी अवेलेबल होती हैं, हम उनको भी यूज़ कर सकते हैं। हमारा भी डेमो वर्जन है। अगर हम कल को चाहते हैं कि नहीं, हम अपने डिपार्टमेंट के लिए, हम अपने जैसे हमारे पास पंजाब जो है उनका डिपार्टमेंट है, तो हम चाहते हैं कि नहीं हमारे लिए स्पेसिफिक ऐप हो, हम उसके ऊपर भी काम कर सकते हैं। हम इस सिस्टम को उसके साथ लिंक कर सकते हैं जो सिर्फ हॉस्पिटल्स जो हैं उनके अंडर होगी। तो ये हम पे डिपेंड करते हैं हम इसे किस तरह से यूज़ करते हैं। अभी तो वेंटिलेटर जो आ रहे हैं उनकी जो कीमत है वो तो लाखों रुपए है मेरे ख्याल से, और ये तो बहुत ही सस्ता वेंटिलेटर है। क्या ये वैसे ही काम करेगा 100%? देखें सर, अगर हम प्राइस को देखें तो उस लिहाज से ये बहुत ही मिनिमम है, बहुत ही सस्ता है। तो कुछ ना होने से होना बेहतर है। अगर कुछ ऐसे रूरल एरियाज़ हैं जहाँ पर हमें कोई भी सहूलत मौजूद नहीं है तो हमें वहाँ पर इस तरह की चीज़ों का जो है वहाँ पे लेके जाना चाहिए। हाँ, वक्त के साथ साथ हम इसे और एडवांस करेंगे। अगर इसमें कोई कमी कोताही होगी तो हम उसे मज़ीद बेहतर भी कर सकते हैं साथ साथ। बहुत शुक्रिया मुबीन। थैंक यू सर। मुबीन हमारे साथ मौजूद थे और उन्होंने ये वेंटिलेटर जो बनाया है ये ज़्यादा से ज़्यादा कह रहे हैं कि 5000 रुपये कॉस्ट करेगा। और सबसे बड़ी अहम बात कि आप इस वेंटिलेटर को अपने स्मार्टफोन के ज़रिए ट्रैक कर सकते हैं। यानी कि एक गांव या देहात में जहां पर जो डॉक्टर्स होते हैं वो नहीं मौजूद होते, या ज़्यादातर जो है नॉर्मल डॉक्टर्स वहाँ पे होते हैं, नर्सेज होती हैं, तो उनकी सुपरविजन में ये वेंटिलेटर का इस्तेमाल किया जा सकता है। और अगर किसी सर्जन ने ये वेंटिलेटर को देखना है तो उसके पास वो अपने स्मार्टफोन में जो गांव में मरीज़ मौजूद होगा उनकी रिपोर्ट्स, उनका ब्लड प्रेशर, उनका टेम्परेचर अपने स्मार्टफोन में देख सकते हैं। तो बड़ी ही खूबसूरत एक इन्वेंशन है ये मुबीन साहब की जानिब से, और उम्मीद करता हूँ कि कामयाब हो और गांव देहात में जो गवर्नमेंट लेवल के लोग हैं
वो इन वेंटिलेटर का इस्तेमाल करें। बहुत अच्छी इन्वेंशन है। अपने मेज़बान को इजाज़त दें, आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए प्रोग्राम के साथ। तब तक के लिए अल्लाह ने